क्या नाम है आपका? सतीश। सतीश, क्या घटना हुई है आपके साथ? अरे गांव में भागवत चल रही थी, उसमें भंडारा था। भंडारा खाने गए थे, घर ले जाने पर भंडारे पर झगड़ा कर दिया उन्होंने। किन लोगों ने आपके साथ झगड़ा किया? जो हमारे घर के चाचा थे। क्या क्या नाम है? नाम गिरिराज सिंह, मरारी, रविंदर, देवेंद्र और रामू। किसके द्वारा जिला अस्पताल आए? एम्बुलेंस 108